दुनिया से करोड़ों साल पहले विलुप्त हुए ऐसे जानवर जिनकी आवाज आपको एक बार जरूर सुननी चाहिए, तो अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो यह सांप आपको रात में आकर काट लेगा। नंबर 1, टाइटेनोबोआ स्नेक। ये इतिहास का सबसे बड़ा और लंबा सांप माना जाता है, जिसकी लंबाई 50 से 60 फुट हुआ करता था और इसका वजन लगभग 1000 से 1200 टन हुआ करता था। और टाइटेनोबोआ का आवाज कुछ ऐसा था। नंबर 2, वूली मैमथ। दुनिया के सबसे बड़े हाथी, जो आज से 1500 साल पहले अचानक पृथ्वी पर आए वातावरण के बदलाव और इंसानों के द्वारा शिकार की वजह से विलुप्त हो गए और उनकी आवाज कुछ ऐसी थी।